3 से 4 तुलसी के पत्तों का रस निकाल लें। इसमें 2-3 बूंद अदरक का रस मिलाएं। 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर मिलाएं। अब इसमें फाइनली थोड़ा सा शहद मिला लें और अपने बच्चे को सुबह के समय इसे पिला दें। मौसम बदल रहा है, बच्चा सर्दी खांसी से बचा रहेगा, बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और आपका बच्चा पूरी तरह से स्वस्थ बना रहेगा। ध्यान रहे इसे हमेशा ही फ्रेश बनाएं और अपने बच्चे को पिलाएं। इसी तरह की प्रामाणिक टिप्स के लिए शतायु आयुर्वेद को सब्सक्राइब करें।